Now I'd like to invite our last speaker, Pujya Swami Chidanand Saraswati Ji. He is the spiritual head of the Paramat Niketan Ashram in Rishikesh and founder of the India Heritage Research Foundation and also the co-founder of the Global Interfaith WASH Alliance. Swami Saraswati. Om Sahana Vavatu Sahana Bhunaktu Sahaviryam Karava Tejasvinavadhitamastu Ma Vidvishavahai Om Asato Ma Sadgamaya Tamasoma Jyotirgamaya Mrityorma Amritam Gamaya Om Shantihi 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 Kabil Ehtaram, most revered, one of the most beautiful souls on earth, Dr. Qadri Ji. Most revered and a beautiful soul, our respected Cardinal Gracias. Respected Shri Trilochan Singh Ji, respected Shri Dastur Khurshed Sahib, respected Bhadant Anand Swami Ji, a beautiful, learned, dedicated scholar, journalist, author, and poet. Shri Ved Pratap Vedik Ji, an amazing police commissioner, Shri Satyapal Singh Ji, a beautiful soul who has dedicated her life for the cause of peace and harmony, came all the way from Hollywood to Hollywoods of India and given her life to for the humanity. A visionary, a man of vision, a man of mission, a man of new hope. My dear Shri Sudhindra Kulkarni Ji, and very dedicated, beautiful soul, Shri Ahmed Khan Sahib, Rafiq Ahmed Khan Sahib. So many of you I know by name, but today time is very short. And all of you, very dedicated souls, my sisters and brothers. First of all,
It's the first experience of my life. I have seen the saints. I was only 8 when I went to the forest in the Himalayas, lived in the caves. And today, I am seeing a yogi sitting in front of us. It's 4 o'clock in the morning. 4 o'clock in the morning. And we must have noticed, I was continuously watching him, not even taking the one drop of water, no tea, coffee, or green tea to stay awake. Qadri Sahib, auron ke liye jo jagta hai, औरों के लिए जो जगता है, औरों के लिए जो जीता है, उसका हर आंसू रामायण, प्रत्येक कर्म ही गीता है। वही इंसान है जो दूसरों के लिए जीता है। क्या पड़ी है ये उम्र, किसके लिए? एकदम एक टक होकर, not moved anywhere, not gone to bathroom. 3 hours continuous, it's a 4 o'clock in the morning, it's not easy. And you are here. And that's why manavata zinda rahegi, ye insaniyat zinda rahegi. Jab tak aise log, aise qabil-e-ehtiram hum sab ke beech mein hain, insaniyat zinda rahegi. मुझे पूरा विश्वास है. People sometimes ask me, do you think future is bright? कौन कहता है कि future is black and future is not bright? Future is bright because of you all. Dr. वैदिक ने बहुत प्यारी प्यारी बातें कही हैं और आप सब ने. कुछ रहा नहीं है बाकी. अब कुछ रहा है बाकी तो आखिर शुरुआत क्यों नहीं हो रही है उस चिंतन की. मैंने एक बड़ी प्यारी दो लाइनें पढ़ी थी. यू नो इन इंडिया व्हेनेवर वी आर ट्रैवलिंग वी हैव टू फेस ट्रैफिक जैम. वन डे वी वर आल्सो स्टक एंड आई वाज वाचिंग वन बाय वन दिस टेम्पो वाला एंड ट्रक वालास दे ऑल वर कमिंग. समटाइम दे आर नॉट एजुकेटेड, दे नेवर गॉन टू स्कूल, बट I don't know where they bring this $1 million, beautiful, catchy lines. Really? It was written there, what was the prayer sang by our Buddhist monk? Sarve bhavatu mangalam. In Sanskrit we say sarve bhavantu sukhina. And in his own ways he written, Bhagwan sabka bhala karo. That's what we always say, Bhagwan sabka bhala karo. ओ लॉर्ड हैव योर ब्लेसिंग अपॉन एवरीवन. लेकिन अगली लाइन क्या थी, बड़ी प्यारी, ध्यान से सुनिएगा. भगवान सबका भला करो लेकिन शुरू मुझसे करो. समस्या सारी यही है. सिचुएशन इज नोन, सॉल्यूशंस आर देयर, बट शुरू मुझसे करो. सारी दुनिया मुझसे शुरू हो, मेरे लिए हो. आई वॉन्ट टू टेल यू, life is not about me. It's a new year, it's a new beginning. Today what I saw is not the teaching even given by all these beautiful divine spiritual leaders, but to me it's not a teaching, it was a touch. This touch is needed today, not only to the peacemakers who are sitting here. You are already there, you are already convinced, that's why you are here. This should be shared to the policy makers. This should be shared with all who have not understood the dharma clearly and who are being misled and
who are misunderstood and who are being led in a wrong direction by many who have not understood religion properly. मैं आज उन सब को भी यहाँ कॉल करना चाहता हूँ, कादरी साहब आपकी मौजूदगी में. ये पहला सबक है किताबे खुदा का, ये पहला सबक है किताबे खुदा का कि मखलूक सारी है कुनबा खुदा का. जब मखलूक सारी है कुनबा खुदा का तो जिहाद इतना प्यारा शब्द, और उसको भी हमने भेज दिया टेररिज्म के रास्ते. मैं उन सब से, गलतियां सब से होती हैं, कुछ ही तो लोग हैं जिन्होंने भड़काया, और कुछ ही तो लोग हैं जो भड़क के उस रास्ते पर गए. मैं चाहता हूं जीवन बहकने से नहीं बनता, ना बहकाने से बनता है. आज उन्हें समझने की जरूरत है. अभी मैं मुजफ्फरनगर में था, मुझे खुद, मैं अकेला, एक मेरे साथ कोई और, बाकी मैं चला गया मस्जिदों के ऊपर, मस्जिदों के अंदर. पहली शुरुआत ही वहीं से की मैंने. किसी ने मुझे कहा, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, एक बहुत बड़े इमाम साहब ने कहा, स्वामी जी गाड़ी में बैठो, उतरो नहीं मार देंगे, आप नहीं जानते इस कौम को. मैंने कहा, मैं जानने ही तो आया हूं. मुझे बोले, आप नहीं जानते इस कौम को, गाड़ी में बैठ जाओ, गोली मार देंगे. मैंने कहा, इमाम साहब गाड़ी से उतरिए, मैं वापस नहीं जाऊंगा. कई बार इमाम भी किनारा कर लेते हैं. आज समय आया है ऐसे इमामों को किनारा करने का जो भटकाव के रास्ते पर ले जाते हैं. आज समय आया है जिहाद को एक नया रूप देने का. मैं तो कहना चाहता हूं मुजफ्फरनगर केवल एक है हमारे देश के पास, लेकिन इस देश का हर मुजफ्फरनगर मोहब्बत नगर बने, क्योंकि भड़ास के, विकास के रास्ते भड़ास से नहीं निकलते हैं, मिठास से निकलते हैं. वो गन्ना प्रदेश जिसने दुनिया को मिठास बांटी, आज वह नफरत बांटी जाए? नफरत से किसका नफा हुआ है? नफरत से नुकसान ही होता है, कभी कोई नफा नहीं हो सकता. मैं चाहता हूं एक नया इतिहास लिखें, न्यू ईयर एंड न्यू बिगनिंग. आइए एक नया इतिहास लिखें, क्यों नहीं हम मिलके रह सकते हैं. अगर अल्लाह ने हम सबको ये दुनिया दी है साथ मिलकर रहने के लिए, तो क्यों दरारें, क्यों दीवारें? इसका नाम इबादत नहीं है. मैं कहना चाहूंगा अपने उन कुछ लोगों को जो भूल गए, होता है गलतियां, भूल जाते हैं हम, लेकिन भूला शाम का, सुबह का, शाम को भी घर लौट आता है, उसे भूला नहीं माना जाता. यही तो अपना परिवार है, यही तो अपनी विरासत है. हमने अपने लिए नहीं जिया है, अपनों के लिए जिया है. और उन अपनों में उनको छोड़ मत दीजिए जो थोड़े दिनों के लिए भूल गए, थोड़े से भूल गए. उन सबको भी आज गले लगाने का समय आया है. लेट अस हैव ए न्यू बिगिनिंग. जो खोया उसका गम नहीं, लेकिन जो बचा है वो भी किसी से कम नहीं. बहुत अभी बचा, बहुत कुछ बचा है. रखिए अपने अपने पते. आई वॉज थिंकिंग टू स्पीक समथिंग डिफरेंट टूडे आफ्टर लिसनिंग टू कादरी साहब. मुझे लगा, नहीं, लेट मी नॉट इवन लुक इट टू माई स्पीच व्हाट आई एम गोइंग टू टॉक. यू आर द होप, कादरी साहब, वी नीड पीपल लाइक यू. मैं तो कहना चाहता हूं, यदि इस देश में हरियाली लानी है, समय आ गया है इस देश में हरियाली लाने का. हरी और अली को मानने वाले दोनों साथ साथ हो जाएं, पूरा विश्व भी आपका मुकाबला नहीं कर सकता. हरियाली केवल पेड़ों से नहीं आती है, खुशहाली केवल पत्थरों से नहीं आती है. बड़े बड़े किले बने इस देश में, खंडहर बन गए. खुशहाली कभी भी किलों से नहीं आती है, दिलों से आती है. किले बहुत खड़े हुए,
लेकिन आज समय आया है किले खड़े करने का नहीं, किलों को नहीं खड़ा करना है बल्कि दिलों को खड़ा करना है। इसलिए हरियाली के लिए कुछ लोग कहेंगे क्या कह रहे हैं, मैं आपको कहना चाहता हूं यही 21st सेंचुरी का सत्य है। यदि इस देश में, यदि इस सार्क में हमें खुशहाली लानी है नहीं बल्कि पूरे विश्व में, ये अमेरिका को भी समझ लेना होगा, ये रशिया को भी समझ लेना होगा कौन सा देश है जो इस समस्या से जूझ नहीं रहा है। सबको समझना होगा, छोड़िए पत्थरों को खुशहाली लाने के लिए, अब खुशहाली लाना है, हरियाली लाना है, तो हरी और अली के मानने वाले साथ हो जाएं। पक्का मानिए, पूरा विश्व कादरी साहब इंतजार कर रहा है उसी क्षण का, उस ऐतिहासिक मोमेंट का। ये शुरुआत करनी है इस नए साल में, इसलिए अगली बार, बढ़िया है मरीन ड्राइव पे आए हम लोग, मैं तो चाहता हूँ अगली बार आप मरीन ड्राइव पे नहीं बल्कि मेडिटेशन ड्राइव पे, गंगा के तट पे ऋषिकेश में ये शुरुआत हो। पूरे विश्व के मौलाना एक नई प्रेम की गंगा बहाएं, पूरे विश्व के उलेमास गंगा के पावन तट से एक नई प्रेम की गंगा बहाएं। आज इसी की जरूरत है। समय लगता है जब दीवारें भीतर होती हैं, समय लगता है जब हम सबके पते अलग अलग होते हैं। आज समय आया है उन दीवारों को तोड़ने का, उन दरारों को भरने का। इसी का नाम भारत है, इसी का नाम भारतीय संस्कृति है। मैं तो कहता हूं एक मंदिर जिसकी वजह से आज तक भी अरबों की सिक्योरिटी, अरबों खर्च हुए सिक्योरिटी पर, अगर आप हम दोनों मिलके रहें, कौन सी सिक्योरिटी, सबसे बड़ी सिक्योरिटी तो हम दोनों हैं जो साथ साथ रहते आए हैं, हिंदू का है और माँ का मुसलमान, यही हम बनाता है, यही हम बनाता है, हम सब मिलकर रहें। तो मैं समझता हूं काश अपने मुल्क की ऐसी फिजा बने, मंदिर यदि गिरे तो दर्द मुसलमान को भी हो। काश अपने मुल्क की ऐसी फिजा बने, मंदिर यदि गिरे तो दर्द मुसलमान को भी हो। नापाक होने पाए ना मस्जिद की आबरू, नापाक होने पाए ना मस्जिद की आबरू, ये ध्यान मंदिरों के निगाबान को भी हो। ये चाहिए आज हमें को इस देश में, बहुत कुछ पीसेस में जी लिए हम लोग, अब पीसेस में जीने की जरूरत नहीं, अब पीस में जीने की जरूरत है। एंड चॉइस इज योर्स, यू वांट पीसेस इन दिस कंट्री आर द पीस इन दिस नेशन, चॉइस इज गिवन टू यू, यू कैन बी लिव इन द पीसेस बट नॉट योर चिल्ड्रन, नॉट द कमिंग जनरेशंस। द टाइम हैज कम, वी हैव टू गिव ए चांस टू पीस, एंड द टाइम इज नाउ, टाइम इज नाउ, एंड लेट अस बी द चेंज। People are asking why it's not happening. It's not happening because we only talk about the peace. We do the prayers for the peace right here when we are together. When we go back to our own pavilions, to our own platforms, to our own temples and the mosques, we are different. I think time has come. Let us have one platform. That platform is humanity. Let us have our one address. अपने अपने घर रखो, कौन मना करता है यार, कौन मना करता है। लेकिन काश हम कोई और नया पता ढूंढें 21वीं सदी में, मेरे घर का सीधा सा इतना पता हो, मेरे घर के आगे मोहब्बत लिखा हो, मेरे घर का सीधा सा इतना पता हो, मेरे घर के आगे कादरी साहब मोहब्बत लिखा हो। मोहब्बत से ही निकलेंगे रास्ते, नफरत से नहीं निकलेंगे। और आपको वीजा नहीं मिला, अरे आपको ही वीजा मिलना चाहिए। आप जैसे लोगों को ही वीजा मिलना चाहिए, वो टाइम आ गया है। इसलिए आवाज आज उठती है ये वीजा का झंझट ही ना हो, आर पार जा सके हम लोग बिना पासपोर्ट। पासपोर्ट तो अपनी मोहब्बत हो, अब इस देश को समझना होगा। लड़ाइयां लड़ने से क्या मिला इराक में,
क्या मिला अन्य देशों में, पछताना ही पड़ा। बिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च करने के बाद मैं जाना नहीं चाहूंगा उस ओर, क्योंकि बात शांति की हो रही है। आई डोंट वांट टू टॉक अबाउट पीसेस, बट इफ यू आर इन पीस, दैट्स व्हाई वी नीड यू। इफ वी आर इन पीस, वी एग्जूड पीस, वी मैनिफेस्ट पीस, वी शेयर पीस। इफ वी आर इन पीसेस, व्हाट वी शेयर, ओनली पीसेस। बात दूसरों की ना करें, हमारा देश, हमारे लोग बड़े महान हैं। भारत, पाकिस्तान, बड़े बड़े नाम। मैं चाहता हूं छोड़िए 5 साल तक भारत और पाकिस्तान, अपनी मोहल्ले की बात करो। मेरा मोहल्ला जिस दिन सुधर जाएगा, मेरा मुल्क सुधर जाएगा। मोहल्ले तो बदले पहले, हम मुल्क को बदलने की बात करते हैं। आइए मोहल्ले को बदलें, और मोहल्लों को बदलने के लिए खुद को बदलना होगा। प्यार की धारा कहीं बाहर से नहीं निकलती है, मोहब्बत कहीं जूस मशीन से नहीं निकलती है कि वहां से निचोड़ देंगे मोहब्बत निकलेगी। मोहब्बत तो यार दिलों में बहती है। इसलिए मैं कहना चाहता हूं आने वाली पीढ़ियों के लिए, बात प्लेनेट की हो रही थी, बात नेचर की हो रही थी, बात साध्वी जी कर रही थी, बात अंतिम में कादरी साहब ने वही कहा, मैं चाहता हूं, वी हैव वर्शिप द क्रिएटर फॉर सो लॉन्ग, लेट अस नाउ टॉक अबाउट द क्रिएशन एंड टेक केयर ऑफ द क्रिएशन। वी हैव प्रेयर्स फॉर पीस फॉर सो लॉन्ग, लेट अस हैव ए एक्शन प्लान फॉर पीस। प्रेयर्स आर डन, डू इट प्रेयर्स इन योर ओन वे, बट एक्शन प्लान, प्रेयर्स कैन बी इन डिफरेंट वेज, बट एक्शन कैन बी वन, बिकॉज वी आर वन। वी मे स्पीक डिफरेंट लैंग्वेजेस, वी मे थिंक इन डिफरेंट शेड्स, वी मे कम फ्रॉम डिफरेंट बिलीव्स, बट वी हैव टू अंडरस्टैंड एंड वी आर गेजिंग एट द डिफरेंट, नॉट डिफरेंट स्काई, वन स्काई, वन स्टार्स, दे आर ऑल वन। जब प्लैनेट वन है, धरती वन है, तो मैं चाहता हूं समय आ गया है, थोड़ी सी दीवारें बाहर नहीं भीतर, थोड़ी सी दरारें बाहर नहीं भीतर, झांक के देखें। नया साल है, लोग चेक करते हैं, दूसरों को चेक ना करें, अपनी बैलेंस शीट चेक करें, अपनी बैलेंस शीट चेक करें कि क्या कारण है, व्हाट इज हैपनिंग। Everything is there. Everybody is speaking the same language. Everybody is talking about the same things, same beauties. The world is a guldasta. World is wonderful, beautiful. God loves diversity. जब सारा कुछ एक है, उसके बाद भी क्या है जो हमें रोके हुए है? मुझे तो लगता है कि नए साल में शुरुआत यू से ना हो, शुरुआत मी से हो, क्योंकि सबसे बड़ी समस्या मैं हूं, कोई दूसरी समस्या नहीं है। पक्का मानिए, सारे अपने आजू बाजू में, सेंटर में क्या है, मुझे क्या मिलेगा। भगवान सबका भला करो, लेकिन शुरू मुझसे करो वाली जो बात है ना, बात मुझसे शुरू होती है, मुझ पे अंत होती है, और जिंदगी यूं ही तमाम खत्म होती है। इसलिए आइए, यही आई अंग्रेजी का आई, कभी मैं देख रहा था अभी पढ़ते हुए किताब, आई, ये आई जब वर्टिकल होता है ना, तो बिकम्स द डिवाइडर, बिकम्स द वॉल बिटवीन यू एंड मी, है। और जैसे ही उसको झुकाया, वही बैरियर, वो ब्रिज बन जाता है। वी हैव क्रिएटेड अनदर बैरियर बिकॉज ऑफ दिस आई, लेट अस क्रिएट द ब्रिज नाउ। And only thing is, we have to bend ourselves. Stay humble, it's okay. क्या लेके जाएंगे यार साथ? कोई मर्सिडीज नहीं लेके गया, कोई सॉलिटेयर नहीं लेके गया। People say diamonds are forever. मैं कहना चाहता हूँ इस डायमंड नगरी में, diamonds are not forever. कोई ज्वेलर भी अपने साथ डायमंड नहीं लेके जा पाया। Diamonds are not forever. Let us make your own karma diamonds. Your karmas are diamond. ऐसे कर्म करें कि लगे क्या बात है, अल्लाह को भी लगे यार कमाल किया तुमने, तुमको भेजा था जिस काम के लिए पूरा करके आए। तुम क्या सोचते हो अल्लाह खुश होने वाले हैं?
जो चल रहा है, दुनिया कैसी दी थी और हमने क्या बना दी, कोई खुश होने वाला नहीं है। यहाँ देखिए, आप सोचेंगे वहाँ बहशत में जाएंगे, स्वर्ग में जाएंगे, ये मिलेगा वो मिलेगा, पक्का मान लो, यदि यहाँ नहीं मिल रहा तो वहाँ भी कुछ नहीं मिलेगा। अगर आपको चाहता है कि वहाँ कोई मुझे हग करे, बिकम हगी हगी हियर, डोंट वेट फॉर द हग्स इन द हेवन, डोंट वेट फॉर द हग्स इन द हेवन, इफ यू आर नॉट हगी हगी हियर, जूसी जूसी हियर, कोई जूस तुमको मिलने वाला नहीं है, कोई हग करने वाला नहीं है, हगी हगी होना है। आओ मिलके रहें, आओ हरियाली लाएं, आओ हरी और अली को मिलाएं, और इस देश को, एक इस विश्व को एक सुंदर, एक प्यारा स्वर्ग बनाएं। बहिष्यत तो यहाँ बनाना है, वहाँ क्या होगा होगा, मिलेगा, हमें विश्वास है क्योंकि मानने वाले हैं फेथ में, मिलेगा, ऐसा नहीं कि नहीं मिलेगा, लेकिन वहाँ मिलेगा और यहाँ मिला हुआ है। बात इतनी है, हम अपने आप को मिला दें, बस इतना करेंगे, मुझे प्रसन्नता है। दो लाइनें अंतिम बात कह के मैं ये कहना चाहूँगा कि जो मैं क्रिएटर और क्रिएशन की बात कर रहा था, उसमें समय आ गया है। अगर हम चाहते हैं कि हमारे बच्चों को क्लीन वाटर मिले, अगर हम चाहते हैं हमारे बच्चों को ग्रीन एनवायरनमेंट मिले, शुद्ध ऑक्सीजन मिले, तो बहुत ज़रूरी है अपने अपने शादियों पर। अभी मैं कल रात को जब उतरा, किसी ने मुझे भोजन पे बुलाया, मैं घर पे गया, एक लड़की की शादी हो रही है, विदेश से पढ़ के आई, देखिए विदेश से पढ़ के आई, हम विदेश की बातें करते हैं कई बार, ये ठीक नहीं वो ठीक नहीं, बात ठीक ये नहीं उसकी नहीं है, हम धोती पहनते हैं कि जीन्स पहनते हैं, कपड़े ऐसे पहनते हैं कि वैसे पहनते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है भाई। बात ये नहीं है कि व्हाट यू वेयर, वेयर जीन्स नो प्रॉब्लम, बट डोंट फॉरगेट योर जीन्स, अपनी जीन्स को मत भूलो कि हम इंसान हैं। बात इंसानियत की हो, बातें जीन्स की हो रही हैं, बातें जीन्स की हो रही हैं, जीन्स क्यों पहनी, अपनी जीन्स भूल गए, मेरी जीन्स क्या है, हमारी जीन्स तो इंसानियत की है, हम सब एक हैं, एक ही ईशावास्यम इदम सर्वम, वो कह रहे थे एक नूर तो सब जग उपदया, कौन भले कौन मंदे, और कादरी साहब ने जो फरमाया, पहला सबक है किताबे खुदा का कि मखलूक सारी है कुनबा खुदा का। अब सोचिए तो सही, जब सारी बातें इतनी प्यारी प्यारी, इतनी बढ़िया, आओ मिलकर। वो लड़की कहती है मुझे, लास्ट लड़की, विदेश से पढ़ के आई लड़की, कल मैंने उसको, उसने कहा कैन यू कम ऑन माई मैरिज, आई वॉन्ट यू टू बी ऑन माई मैरिज एंड आई वॉन्ट योर ब्लेसिंग। आई सेड वन प्रॉमिस, आई विल कम, वेर इज द मैरिज, शी सेड इन उदयपुर पैलेस, ओके, आई सेड कम इन द पैलेस, नो प्रॉब्लम, बट वन थिंग, कैन यू हैव अ ग्रीन मैरिज, ही सेड व्हाट, मैंने कहा ग्रीन मैरिज, एंड आई हैव अ होप पीपल लाइक यू परफॉर्म योर मैरिज इन द पैलेस, नो प्रॉब्लम, आई डोंट वॉन्ट टू ब्रेक योर हार्ट बिकॉज यू हैव सेट योर सेल्फ अप फॉर दैट, बट लेट अस हैव अ ग्रीन वेडिंग, नो गिफ्ट्स, इफ यू वॉन्ट टू गिव गिफ्ट्स, गिव अ वन प्लांट टू एवरी गेस्ट हु हैव कम फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड, क्योंकि बड़े लोग, फेमस शादी, पूरे विश्व से लोग आएंगे। मैंने कहा एक नया संदेश दो यार, तुम छोरी बढ़िया संदेश दो एक तुम, कि आज वहाँ जितने लोग हैं उनको भी लगा कि हमारी वेडिंग ग्रीन्स हों। मैं तो कहना चाहता हूँ आप सबसे भी, वाई नॉट आवर पूजा कैन बी ग्रीन, वाई नॉट आवर चर्चेस कैन बी ग्रीन एंड टेम्पल्स कैन बी ग्रीन, लेट अस देयर बी आफ्टर द मास्क, देयर शुड बी फ्राइडे क्लीन अप प्रोग्राम। हर हनुमान चालीसा के बाद करिए ना, हनुमान जी ज़्यादा खुश होंगे, एक हनुमान चालीसा कम पढ़ो तो चलेगा, लेकिन समय आ गया है कि आप उस हनुमान चालीसा का टाइम, उस हनुमान मंदिर के आसपास जो गलियां हैं उनको साफ करो। मैं तो जब मुजफ्फरनगर में गया तो मैंने उन्हें कहा, मैंने कहा कि ये थोड़ा शांत हो जाए, जो हम कर सकते थे वो किया। अभी कल ही मैंने कहा कि मुझे पता लगा वहाँ लोग मर गए, मैं कहीं गया हुआ था, वापस आया तो बच्चे मर गए, मुझे बड़ा दुख हुआ। मैंने कहा पाँच, ठंडी से कोई मर जाए, 5,000 कंबल, और उनसे कहेंगे तुम वहाँ चलो, इनको कहेंगे तुम वहाँ चलो, और जब ये सारा ठीक हो जाए, एक गांव इनका अडाप्ट करो, एक गांव उनका अडाप्ट करो, और दोनों साथ साथ, नालियाँ साथ साथ बनाएं। इतना नरक मैंने देखा वहाँ, जो बगल में जहाँ लोग रह रहे हैं, कैसे लोग रहते होंगे। समय आ गया सारे खड़े हो जाएं, लेट अस गिव ए न्यू इनोवेटिव वेज टू आवर स्पिरिचुअलिटी, टू आवर रिलीजन, और दोज इनोवेटिव वेज आर, लेट अस नॉट बिल्ड द टेम्पल्स एनीमोर,
There are enough of temples. Banao mein mana nahi karta hun. Let us create toilets more, trees more. Pata nahi kya kya aap kar sakte hain. Aap log band kariye apne ab pede baatna. Ab ped pede na baato. Ped lagao. Aaiye green bane hum log. वो तभी हो सकता है ये शुरुआत चर्चों से हो, ये शुरुआत मंदिरों से हो, ये शुरुआत मस्जिदों से हो, और आप देखिए क्या कमाल हो जाएगा। आने वाली पीढ़ियां ही नहीं, अल्लाह भी कहेगा वेल डन, क्या खूबसूरत दुनिया दी थी, मुझसे भी ज़्यादा खूबसूरत बना के आए हो। ये होगा उसका आशीर्वाद। और यही मैं कहना चाहता हूँ अंतिम शब्द अपने उन फिर वापस उन टेररिस्ट भाइयों से, वापिस आओ लौट के, आ लौट चलें। एक कादरी साहब एक नया अभियान चलाइए, आ लौट चलें, लौटाओ उनको वापस, जुड़ो, जोड़ो उनको अपनी जड़ों से, क्योंकि इबादत है। जैसे आपने कहा कि जिहाद का ये फसाद अब ज़्यादा दिन नहीं चलना चाहिए, जिहाद के सच्चे अर्थों को समझाया जाना चाहिए कि जिहाद, और ये जो फतवा आपने दिया, आई एम सो प्राउड ऑफ यू, फतवा फतेह के लिए, विकास के लिए, वतन के लिए, ये चीज़ें, इस तरह के फतवे इस देश को चाहिए, इस विश्व को चाहिए। आबाद करना ही तो हमारी इबादत है। इबादत है किसी नाशाद को फिर शाद कर देना, इबादत है किसी बर्बाद को आबाद कर देना, यही तो इबादत, यही इबादत, यही दीने दुनिया, करे प्रेम दुनिया में इंसान से इंसान। धन्यवाद। मैं चाहूँगा जोरदार तालियों से आप कादरी साहब का, जो सवेरे के 4:30 बज गए हैं और बैठे खड़े होकर हम उनका अभिनंदन करें। वेरी वेरी प्राउड ऑफ यू कादरी साहब, बहुत बहुत।